मौत के बदले मौत, मौत के बदले मौत, मौत के बदले मौत, बलात्कार के बदले बलात्कार। नहीं नहीं, रुक जाइए, रुक जाइए, बैठिए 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 सर, बैठिए सर, बैठिए। एकदम सही बोल रहा हूँ। ये क्या बोल रहे हैं? आपने बलात्कार हुआ, ये क्या बोल रहे हैं? वहाँ मौत हुए लोगों की न्याय मिलना चाहिए, नहीं सर, रुक जाइए। न्याय मिलना चाहिए नहीं नहीं, मौत के बदले मौत, नहीं ऐसे बात नहीं बोलिए, नहीं एसपी सिन्हा जी प्लीज ऐसी भाषा नहीं बोलिए। पूछे पब्लिक से, नहीं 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 नहीं, जिसने मौत दिया उसको क्या मिलना चाहिए, ये पूछिए, ये पूछिए इनसे, जिसने मौत दिया उसको क्या मिलना चाहिए, बोलिए बोलिए। There you are. एसपी सिन्हा जी प्लीज, एसपी सिन्हा जी, एसपी सिन्हा जी आप बहुत जिम्मेदार हैं। जिसने बलात्कार किया एसपी सिन्हा उसको जी, क्या होना चाहिए? एसपी सिन्हा जी नहीं, मैं बिल्कुल इसकी इजाजत नहीं दूंगी। आप लोग रुक जाइए, क्या बात कर रहे हैं आप लोग, क्या बात कर रही है मैम आप? चाहिए क्या न्याय मिलेगा? एसपी सिन्हा जी प्लीज, आई वुड नॉट अलाउ दिस। What is it? What are you doing? What are you saying? क्या बोल- बलात्कार के बदले बलात्कार कह रहे हैं आप? क्या? क्या? Please, I am walking out. You walk out. ये